चंद चुटकुलों के ज़रिए आप डॉक्टर नहीं बन सकते चुटकुलों की का इलाज जो है ये बड़ा ख़तरनाक भी साबित होता है बाद तो लोग एक चुटकुला हाथ आ गया कि जी हम डॉक्टर बन गए जो यही दिए चले जाओ एक दफ़ा एक शख्स जा रहा था मुसाफिर उसने देखा कि एक जगह एक ऊंट है जिसका सांस बंद हो गया और गला फूला हुआ है उसको लोगों ने लोग घबरा गए कि अब ये गया मरने लगा तो एक अच्छे समझदार आदमी ने कहा कि कोई ऐसी बात नहीं तरबूजों का मौसम था उसने सोचा कि छोटा तरबूज इसने साबित निकलने की कोशिश की है और वो फंस गया अंदर और बड़ा फूला वो नजर आ रहा था समझदार आदमी से उसने कहा इसको लुटाओ ज़मीन पर उसको पकड़ पकड़ा के लिटा दिया उसने कहा ईटे दो दो एक एक नीचे रखी एक ऊपर उसने मारी जोर से तरजूज तो टूट गया वो ठीक हो गया बड़ी वाह वाह हुई बड़ा शोर पड़ा कि बड़ा काबिल हकीम है तो ये साहब जो गुजर रहे थे ये रोजगार की तलाश में थे वापस हो गया क्या मुझे रोजगार मिल गया मुझे इलाज करना आ गया ऐलान कर दिया कि गिल्ल का जो मरीज है <laughs> उसे मेरे पास लाओ और फिर देखो कैसी जल्दी चबा होती है वो गिल्ल होती है बीमारियां जो फूल जाता है वो एक बदकिस्मत बेचारा उसको पकड़ के लाए <laughs> कि इसको ठीक करो दो ईटे <laughs> <इते> चाहिए दो। <laughs> उसको लिटाया एक ईट रखी दूसरी ईट से उसमें वही दर्द तोड़ दिया <laughs> ये है जो आमतौर तो पर तो लोग जो अताई होते हैं वो इस तरह काम करते हैं होम्योपैथिक में अताई पान नहीं चलता कोई नुस्खा जो मैं देता हूँ मैंने पहले भी वार्निंग दी थी बेल्जियम में या फ्रांस में कि उन नुस्खों को इस तरह इस्तेमाल कर लें कि हो सकता है वक्त के ऊपर फ़ौर काम आ जाए लेकिन यह ना समझें कि यह नुस्खा एक मुस्तकिल दवा है जो आपके हाथ में आ गई और इसके अंदर शफा लाजम है शफा तो अल्लाह ही के हाथ में है और जब वो शफा ना देना चाहे तो दिमाग फिर जाता है वो दवा जो मुफीद हो वो तो जहन में आती ही नहीं और जब दुआ काम करे तो वो दवा फ़ौर जहन में आ जाती है और उसका कोई जरिया बन जाता है हमारी बेटी शौकी उसको शुरू में गलत झजाओं की वजह से यदि खट्टी चीज़ें बचपन में देनी शुरू किया कर दी थी उसको दमा हो गया और बाज मौके पर तो लगता था कि बिल्कुल मौत तारी वारिद हो जाएगी और इन्फेक्शन ज़रूर होती थी और उस जमाने में भैमनवर के पास जाना पड़ता था हालांकि मैं अमूमन अपने बच्चों में अपने ऊपर होम्योपैथी की इस्तेमाल करता था मगर जब एक आदमी मर रहा हो तो उस वक्त पागलपन है कि इंसान अपने सिस्टम की वक़ार को पेश नज़र रख के उसके इलाज से गाफिल हो जाए फिर एक दफ़ा मैंने दुआ की कि अल्लाह तला को मुझे तो समझ नहीं आ रही होम्योपैथी दवा ऐसी सिखा दे जिससे ये इसकी इन्फेक्शन फ़ौर काबू में आ जाए करे अब नॉर्मली वो दवा जो मुझे समझ आई बाद में वो इन्फेक्शन की रोज़मर्रा की दवाओं में शामिल ही नहीं है उसका डायरेक्ट तो मुझे समझ नहीं आ रही थी मैंने जब किताब पढ़ी एक और मरीज की खातिर जिसको कैंसर था और वो भी अल्लाह के फिल्म से ठीक हो गया उसके कैंसर की जो दवा थी अचानक मैंने देखा कि शौकी की जो इन्फेक्शन की नामतें उससे मिलती हैं और मैंने वो दवा दी और फिर कभी एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ी शुरू में एक दो खुराकों से ही अल्लाह के अलग से ठीक हो जाती थी और उसके बाद फिर जब तक मैं होता था कभी एंटीबायोटिक जरूरत नहीं मेरी अदम मौजूदगी में बीबीएम बुलवा लेती थी डॉक्टर को अलग मसला है लेकिन मुझे नहीं ज़रूरत पेश आई हर दफ़ा वो दवा ज़रूर काम करती थी तो हर मरीज़ की एक अपनी दवा है क्योंकि बीमारियों की किस्में देखने में चंद होंगी लेकिन उनकी वजूहत बेशुमार हैं और हर इन्फेक्शन जो गले इसको गले की इन्फेक्शन होती थी हर गले की इन्फेक्शन एक या दो या चंद दवाओं से ठीक नहीं हो सकती उसके लिए मिराज शनासी जरूरी है इसलिए होम्योपैथिक खुद बड़ी सरदर्दी है सरदर्द दूर करने की बेहतरीन बेहतरीन तरीका है, लेकिन सरदर्दी अपनी ज़ात में लेकिन आता मैं मेरा तरीक़ यह है कि कुछ आपको चुटकले भी दूंगा ताकि ईमान में आता रहे अगर आपको बाकायदा असूल पर अभी से होम्योपैथिक बनाना शुरू करूँ तो अक्सर शॉट आपके मिस जाएंगे और कोई भी यकीन नहीं रहेगा होम्योपैथिक पर तो मैंने तो चूंकि ज़िद करके इस बात को छोड़ा नहीं मैं कर, जो भी है एक दफ़ा जोर लगा के देखूं तो सही वो अल्ला ने फजिल किया मगर हर आदमी में हिम्मत नहीं होती ना अचानक बीमारियों के वक्त ये सब्र होता है कि इंसान ये कर सके इसलिए चुटकले मैं आपको ज़रूर दूंगा, मगर इस शर्त के साथ कि चुटकले कभी काम देते हैं कभी नहीं देते हैं और असल तरीक़ यही है कि इंसान बीमारियों की के मिजाज को समझ कर दवा के मिजाज को समझे जहाँ वो मरीज़ किसी दवा के मिजाज के मुशावे होगा वहाँ ये दवा जरूर असर दिखाएगी